نحمده ونستعينه ونستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وقال الله سبحانه وتعالى في سورة الحج وما جعل عليكم في الدين من حرج وقال ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج محترم سامعین اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے اوپر بڑی رحمت فرمائی ہے اور جس شریعت کا ہمیں پابند بنایا ہے جو ہمیں قرآن و سنت کی روشنی میں دستور الحیات دیا ہے اس میں ہماری حیثیت کو سامنے رکھا ہے. ہم نے اس مختصر وقت میں تشریعی جو سہولتیں ہیں رب تعالیٰ کی طرف سے چند وہ شرعی آسانیاں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں ہم نے ان پہ غور کرنا ہے اور ان آسانیوں کے باوجود جو اس کے اگینسٹ ہمارا رویہ ہے ہماری غفلتیں ہیں وہ بھی خود بخود سمجھ آ جائیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ تغابن کے اندر فرمایا فتقوا اللہ ما استطعتم واسمعوا واطیعوا, تم حسب استطاعت اللہ سے ڈرتے رہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو خشیت ہے اللہ کے تقوی کی ایک حد ہے, جہاں معاملہ مالا یطاق ہو جاتا ہے انسان کے بس سے باہر ہو جاتا ہے وہاں سے انسان کی تکلیف ختم ہو جاتی ہے, یعنی وہ غیر مکلف ہوتا ہے. جتنا تم کر سکتے ہو اللہ سے ڈرو, جتنا ڈر سکتے ہو. وسم و اطیعو, اور سنو اور اس کی پیروی کرو. سورہ حج کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وما جعل علیکم فی الدین من حرج, دین کے حوالے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تم پر کوئی تنگی نہیں کی. اور اس طرح فرمایا ما یرید اللہ لیجعل علیکم فی الدین من حرج, اللہ نہیں یہ چاہتا کہ دین کے حوالے سے تمہیں تنگیوں میں مبتلا کرے. مطلب نہیں, بالکل نہیں. اور اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر فرمایا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تم سے آسانی چاہتا ہے, تم پر آسانی کرنا چاہتا ہے. یرید اللہ بکم الیسر, یسر آسانی کو کہتے ہیں, آسانی اللہ سبحانہ وتعالیٰ تم پہ کرنا چاہتا ہے. ولا یرید بکم العسر, تم پر اللہ تنگی نہیں کرنا چاہتا. یرید اللہ اَن يُخَفِّفَ عَنْكُمْ وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا, اللہ سبحانہ وتعالی یہ چاہتے ہیں کہ تم سے تخفیف کریں, نرمی والا پہلو تم سے اختیار کیا جائے. اَن يُخَفِّفَ عَنْكُمْ, تم سے تخفیف کرے. سورہ انفال کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا الْآنَ خَفَّفَ اللَّهُ عَنْكُمْ وَعَلِمَ أَنَّ فِيكُمْ ضَعْفًا, اب اللہ سبحانہ وتعالی نے تخفیف کر دی ہے. حکم میں جو شروع میں شدت تھی نا, میدان کارزار میں مد مقابل جو کفار ہیں, ایک شخص 20 کا مقابلہ کرے, 20 لوگ وہ 200 کا مقابلہ کرے, یہ بہت ٹف مقابلہ تھا. آغاز کا ایمان, رب تعالیٰ کی طرف سے جو خصوصی عنایت تھی, وہ شروع شروع میں بہت سے جانثار لڑے ہیں, اپنے ایمان کا مظاہرہ کیا انہوں نے, لیکن پھر اللہ سبحانہ وتعالی کی قدرت کاملہ وہ
रहीम है, वकानल्लाह बेकुम रहीमा, अल्लाह रहीम है हमारे ऊपर बहुत से मकामात पर, वकानल्लाह गफूर रहीमा, इन्नल्लाह बिन्नासिला रऊफुर रहीम, अल्लाह रऊफुर रहीम है, बड़ा मेहरबान है, वल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह बे इंतहा मेहरबान और रहम करने वाला है। फरमाए आप वो चीज़ नहीं है, अलान खफ़फ़ुल्लाह अन्कुम, अब अल्लाह ने आसानी पैदा कर दी है, वह आलिम अन्ना फीकुम ज़ाफ़ा, और उसको मालूम हो गया है, पता तो उसको था इंसान की जो फितरत है, आलिमा, और उसने जान लिया कि तुम्हारे अंदर कमजोरी है। अब क्या है, फ़ैयाकुम मिनकुम मिआतुन साबिरतुन यगलिबु मिआतैन, अब जो नस्बत है वो एक और दो की है, मद मुकाबल दो हैं तो मैदान जंग से एक बंदा है मोमिन, वो दुम दुमा के भाग नहीं सकता, उनका मुकाबला करेगा। अब ये फर्ज था, अब मैदान जंग के अंदर 200 हैं, 100 हैं तो 200 के मुकाबले में डटेंगे, वहीं मिनकुम अल्फ यगलिबु अल्फैन बिइज़्निल्लाह, 100 हैं तो 200 पे गालिब आएंगे, 1000 हैं तो 2000 पे आएंगे। अब वो जो शुरू का मुकाबला था अल्लाह ने तख़फ़ीफ़ फरमा दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली भी है, फ़त्तक़ुल्लाह मस्ततातु वस्मा वतीउ, इसी हदीस के आयत की तईद में सही मुस्लिम की हदीस है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इज़ा अमरतुकुम बिशैइन फ़अतु मिन्हु मस्ततअतुम, मेरे सहाबा जब मैं तुम्हें वो हुक्म दूँ ना किसी चीज़ के बारे में, ऑर्डर दूँ, तो जितनी तुम्हारे अंदर तौफीक है, इस्तेताअत है, उसको बजा लो, कर गुजरो। वैज़ा नहैतुकुम अन्हु, और जब मैं तुम्हें किसी चीज से रोकूं, फजतनिबूहु, उससे रुक जाओ। एक तो ये चीज मालूम हुई कि जब भी कुरान और सुन्नत का कोई हुक्म आ जाए तो हम उसके करने के मुकल्लफ है, लेकिन फराइज में हस्ब तौफीक, हस्ब इस्तेताअत। लेकिन जितनी भी मनहियात हैं, मुहर्रमात हैं, उनमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इस्तेताअत की शर्त आयद नहीं की मनहियात में, बल्कि जिस जिस चीज़ से रोका है उससे रुकना है, हर मुमकिन रुकना है। वहाँ ये नहीं है भाई झूठ से बच सकते हो तो बच जाओ, चुगली से बच सकते हो तो बच जाओ, भाई जिसके बस में है बेहयाई से बच सकता तो वो बच जाए, जो नहीं बच सकते तो ना से, यही मतलब हुआ ना। फराइज के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, और इसी तरह रसूल मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेताअत की जो है ना एक हद रखी है, शर्त आयद की है, अफ़ालो फ़राइद को मुकय्यद किया इस्तेताअत के साथ। लेकिन जहां मनहियात है ना, आपको मालूम होने चाहिए कि ये चीज़ें हराम हैं, अब उनसे हर सूरत बचना फ़र्ज है, और अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हर मुकल्लफ इंसान के अंदर किसी भी हराम चीज़ से बचने की कुव्वत और ताकत, जो डिफेंस की पावर है ना, वो रखी होती है। कोई इंसान ये उज़र पेश कर दे अल्लाह में बच नहीं सकता था, ये गलत और झूठ है। ला युकल्लिफुल्लाह नफ्सन इल्ला वुसअहा, सूरह बकरा के अंदर अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं किसी भी नफ्स को रब ताला उसकी हिम्मत और ताकत से ज्यादा उस पर बोझ नहीं डालते, बिल्कुल नहीं डालते। अल्लाह बड़ा रहीम है, इस पर आप चंद चीज़ों पर गौर फरमाएं तो हमें रब ताला की जो मेहरबानी है, इनायत है, वो हमें समझ में आ जाएगी। सूरतुल बकरा का आखिरी रुकू, وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ, जो तुम्हारे दिलों के अंदर है तुम जाहिर करो, और तुखफू या छुपाओ, कुछ चीज़ें होती हैं इंसान मासीयत का, गुनाह का, बात चीज़ों का जुबान से इजहार करता है, बोलता है, वो मासीयत होती है रब ताला की, और तुखफू ये अपने सीनों में पिनहा रखो। अजीबोगरीब किस्म के तसव्वुरात और ख्याल आते हैं, कभी इंसान गलत सोचता है, कभी बहुत ही गलत सोचता है, कभी बहुत बुरा सोचता है, ये बैठे बैठे बड़ी बड़ी मनसूबा बंदियां करता है दिल में, तसव्वुरात और ख्याल,
अब जो दिल के अंदर ख्याल पैदा हुआ ना, और तो फू दिलों में किसी को पता नहीं छुपाया हुआ, युहासिबकुम बिल्लाह, अल्लाह उसका भी मुहासबा करेगा। अब ये शुरू का कानून है, बड़ा सख्त कानून है। दिल के जो वसवसे होते हैं, ख्यालात और तसव्वुरात दिल के अंदर पैदा होते हैं, वो हमारे बस की बात नहीं है, लेकिन अल्लाह सुभान व तआला ने शुरू में सख्ती की। ये शुरू के जो तैयार करदा मोमिनीन थे ना, शुरू शुरू में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और रफाकत में रहकर उनका जो ईमानी लेवल था वही सुभान अल्लाह, शुरू शुरू का जोश और वलवला, ईमान बिल्लाह ईमान बिर रसूल, वो अपना ही मियार था। इसीलिए तो साबिकीन अव्वलीन वो सबसे फाइक है, साबिकीन अव्वलीन मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीन तबऊहुम बिहसान रदियल्लाहु अन्हुम वरदुआन, उनके मुकाबले का कोई नहीं है। उसकी यही वजह थी कि दर्जा जो कमाले ईमान और रब ताला से ताल्लुक में जिस दर्जे पे वो फायज हुए, बाद वालों को ना वो दिल मिला और ना वो इस फजीलत को पहुंच पाए। सआदत बजोरे बाजू नेस ता ना बख्शे खुदाए बख्शिंदा, अगर जे सोहबत के अंदर रसूलुल्लाह सल्लम की रफाकत में, तो वो फतह मक्का पर मुसलमान होने वाले वो भी लोग थे, लेकिन अल्लाह ने फर्क किया, ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक मिन कबल फतह वकातल, जो फतह मक्का से पहले साबिकीन अव्वलीन उनका ईमान, उनका खर्च करना, उनका जिहाद करना, वो बाद वाले उसका मुकाबला नहीं कर सकते। उन्होंने बड़े बड़े कठिन मराहल में और उन हालात में कि जब जाब्ता और दस्तूर बड़ा कठिन था, इम्तिहान की चक्की में वो पिसे थे, जो शुरू का मेरिट और मियार था, बाद वाले उस मियार पे उस कसौटी से गुजरे नहीं है, इसलिए अल्लाह सुभान व तआला उनको बहुत ऊंचा रखा है। सही मुस्लिम में हदीस आती है, सैयदना खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो और अब्दुर्रहमान बिन औफ, उनका आपस में झगड़ा और चपकलश हो गई, तो सैयदना खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो ये बाद के मुसलमान हैं और अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हो साबिकीन अव्वलीन में से हैं। उन्होंने कुछ सख्त सुस्त अल्फाज कहे और फिर अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हो ने भी कुछ जवाब दिया। जब प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ ना, तो आपने सख्ती से झिड़का किनको, सैयदना खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को, और मारूफ बुखारी की हदीस सब लोग भाई जानते होंगे, सुनी होगी, फरमाया तुम में से कोई एक लो अनफका अहदुक अहदो मिनको मिथला उहद, उहद पहाड़ जितना सोना भी अगर अब खर्च कर देना तुम जैसे, तो इन लोगों का आध किलो रब के रास्ते में खर्च किया हुआ गल्ला अनाज, एक मुद उसकी कदर कीमत और उसके मकाम को नहीं पहुंच सकता, उहद पहाड़ जितना सोना। और खिताब किससे है, सैयदना खालिद बिन वलीद, हम जैसों से नहीं है, वो भी सहाबी हैं। तो साबिकीन अव्वलीन और जो मुताखिर इस्लाम सहाबा इकराम थे, उनका बड़ा तफावत था, लेकिन वकुल्लम वादल्लाहु अलहुस्ना, सबसे अल्लाह ने जन्नत का वादा किया है, हम हिफ्ज मरातिब के कायल हैं, तफावत फ़र्क है। लेकिन ये फ़र्क क्यों आया, कि उन लोगों ने शुरू के हालात में अपने जज्बात इसार कुर्बानी के जौहर दिखाए। अल्लाह सुबहान व तआला ने कुरान मजीद के अंदर यह भी फरमाया, वक़द फ़स्सलकुम मा हर्रम अलैकुम इल्ला मा इस्तुरिदतुम इलैह, हराम की लिस्ट तुम्हारे सामने है, जितनी भी चीज़ें हराम हैं वो तुम नहीं खा सकते। हुर्रिमत अलैकुमुल मैतातु वद्दमु वलहमुल खिंज़ीर वमा उहिल्ला बिलगैरिल्लाह, ये मुर्दार, ये सुअर, ये बहता हुआ खून, जो भी हराम चीज़ें चंद गिनवाई, और उसके बाद कहा फमन इस्तुर गैरा बागिन वला आदिन फला इत्म अलैह, अब वो शख्स है कि कोई और चीज खाने को मिली नहीं रही,
अब वो भूख और प्यास से मौत के करीब है। अब जान को बचाने के लिए, अपने सांस को बहाल करने के लिए वो किसी हराम मशरूब को बकदरे हाजत ले सकता है और कुछ खा सकता है, लेकिन गैरा बागी वाला आद, वो बगावत करने वाला ना हो, मासियत को तलाश करने वाला ना हो, वाला आद और हद से तजावुज करने वाला ना हो। अब वो पक्का पक्का शराबी बन जाए, हराम खोर बन जाए और उसकी फेवरेट डिश जो है वो सुअर का गोश्त बन जाए, नऊज़ बिल्ला, वो गुनाह है। ये वो चंद उसूल और ज़ाब्ते की आयात हैं जिनसे हमें अल्लाह सुभान व तआला का ये जो एक बुनियादी तौर पर हमें जिस शरीयत का मुकल्लफ ठहराया ना, उसका कॉन्सेप्ट सामने आ जाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सिलसिला सहीहा के अंदर यह हदीस है, फरमाया लोगों, इन्नम बुइस्त बिल हनीफियति सम्हा, अल्लाह ताला ने मुझे बड़ी आसान सा दीन और मिल्लत दे के भेजा है, मिल्लत इब्राहिमी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को भेजते, फरमाता यस्सिरु ला तुअस्सिरु, लोगों के लिए आसानियां पैदा करनी है शरीयत के दायरे के अंदर रहकर, जहां सहूलत मिलती है सहूलतें देनी है। यस्सिरु वला तुअस्सिरु, तुमने तहसीर से काम लेना है, आसानी पैदा करनी है और तंगी में मुबतला नहीं करना। वो बशिरु वला तुनफ्फिरु, लोगों को मुतनफर नहीं करना, लोगों को खुशखबरी सुनानी है जन्नत की। ये नहीं जहन्नम की आयात पढ़ पढ़ के इंसान डराए, जन्नत की, रब की रहमत की उम्मीदें भी दिलाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही बुखारी, ये भी सही बुखारी की हदीस है, फरमाए इन दीन युसरुन, दीन बड़ा आसान है, दीन बड़ा आसान है। वला युशाद दीन इल्ला गलबा, जो दीन के साथ वो रेसलिंग करेगा ना, दीन के साथ सख्ती में मुकाबलाबाजी करेगा, मगलूब हो जाएगा। सही है ना, अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस, सही मुस्लिम वगैरह की हदीस है, बड़े ही इबाद गुजार, माशाल्लाह कमाल की जवानी, ताकत कुवत, भरपूर जवान। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला शादी हो गई, लेकिन शेड्यूल मामूल वही है, बेगम बेचारी मुंह तक रही है, वो माशाल्लाह इबादत और रियाजत में मसरूफ है। बुलाया, हम या अब्दुल्लाह अलम उखबर अन्ना का तसूमुन नहार व तकूमुन लैल, मुझे पता चला कि तुम रात को क़यामुल लैल करते रहते हो, सुबह को रोजा रखते हो, रोजाना ही है काम, रोजाना रोजा, रात सारी सारी रात तुम क़याम करते हो, ऐसा ही है। हाँ अल्लाह के रसूल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनका यह भी एक मामूल था कि रोजाना ही रोजा, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से रोका, फरमाया हर महीने के तीन रोजे रख लो। कहते अल्लाह के रसूल, मुझे अल्लाह ने हिम्मत और कुव्वत दी है, सहाबा का जज्बा देखें, अल्लाह ने हिम्मत और कुव्वत दी है मुझे, करते करते यहां तक आ गए। फरमाया चलो फिर एक दिन छोड़ के दूसरे दिन रख लिया करो, सहमे दाऊदी रख लो। कहते चलो ठीक है अल्लाह के रसूल, सहमे दाऊदी, एक दिन छोड़ना एक दिन रोजा रखना बहुत मुश्किल मामला है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, काश मुझे ये हिम्मत दी जाती, काश मुझे ये ताकत मिल जाती कि एक दिन रोजा रखता और एक दिन अफजल सियाम, सियामे दाऊद। लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लम ने हमारे सामने शरीयत रखी है तो सुभानअल्लाह कमाल बात है, वो छोटे छोटे अमल से हम वो सियामे दाऊदी के सवाब को पहुंच सकते। हर महीने के तीन रोजे रखें, पूरे साल के रोजों का सवाब। हर महीने तीन रोजे रखें, एक रोजे रखने से मंजा बिल हसनत फालो अशरम फालिया, सख्ती नहीं शिद्दत नहीं, एक रोजा रखे दस रोजों के बकदर सवाब। तो तीन रोजे रखने से क्या पूरे महीने के रोजों का सवाब। रमजान मुबारक के रोजे अल्लाह ने तौफीक दी तो
तो हदीस आदी है तो इंसान को 10 महीनों के रोजों का सवाब मिलेगा, ये कैलकुलेशन कर लें इसी उसूल के पेश नजर। और फरमाया मन साम रमजान सुम्मा अतबा सितर मिन शमार कान कस्याम दहर, सही मुस्लिम की हदीस है। फरम जो रमजान के पूरे रोजे कर लेते ना, अगर कोई कजा है वो भी अदा करके, हमारी माएँ बहनें हैं उनके रोजे रह गए हैं, तो वो इस फजीलत को पाने के लिए कि पूरा साल ही बाहर के रोजा इंसान रहे, पूरे साल के रोजे कंसीडर हो जाए, सिर्फ रखा रमजान मुबारक 29 या 30 रोजे रखे हैं और उसके बाद शवाल के 6 रख लेते हैं, तो गोया पूरे साल के रोजे उसके नाम माल में लिख दिए गए 256 या 360 के करीब पूरे रोजे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रख दिए। ये जो अजरो सवाब है ये रब की रहमत पर इन्हें हिसाब करता है। तो फरमाया तुम ऐसे कर लो, बार वो ना माने अल्लाह के रसूल मेरे अंदर इससे भी ज्यादा कुव्वत है ताकत है, आपकी रुख्सत को कबूल नहीं किया। और बाद में जब बूढ़े हुए ना पछताते थे, काश मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रुख्सत को कबूल कर लेता। अब कहा एक दिन छोड़े, वादा किया था ना एक दिन रोजा एक दिन छोड़ना, जहां सहाबा का जज्बा समझ में आता है वहां ये भी समझ आता है कि शरीयत हम पर बहुत तरस खाती है, रसूलुल्लाह सल्लम की बात को मान लेते, अब हमारी भी काम ये भी कि हम भी रसूलुल्लाह सल्लम की बात को मान लें। फिर आपने फरमाया अब्दुल्ला सारी रात क़याम सुबह को रोजा, वइन्ना लिअइनिका अलैका हक हक्कन तेरी आंख का तेरे ऊपर हक है, वइन्ना लिज़ौजिका अलैका हक तेरी बीवी का हक है, वइन्ना लिज़ौरिका अलैका हक आने जाने वाले मेहमानों का तेरे ऊपर हक है, वइन्ना लिजासिदिका अलैका हक तेरे वजूद का तेरे ऊपर हक है। कितनी शरीयत ने सहूलत दी है, कितनी सहूलत दी है। जब ये आयत नाजल हुई ना, इन तुबदु मा फी अनफुसिकुम तुफु युहासिबकुम बिही अल्लाह, ये बड़ा कठिन मरहला था कि दिल में जो ख्याल पैदा उस भी मुआखजा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए, या रसूल अल्लाह ये तो बड़ा कठिन मरहला है, यानी जो बोले कहें उस पर तो मुआखजा हो, लेकिन और तुफू जो दिलों में पिन्हा है पोशीदा है, ये तो बड़ा मुश्किल काम है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुलू समीना व अताना व सल्लमना, सही मुस्लिम किताबुल ईमान में, मेरे सहाबा ये एक बंदा मोमन के लिए इता तो फरमा बरदारी और इनकियादो इस्तिस्लाम की कैफियत क्या होनी चाहिए। आज हम हर मसले में लॉजिकली गौर व फिक्र करते हैं, इसका फलसफा क्या है जी, इसकी हिकमत क्या है जी, ये क्यों फर्ज हुआ, ये क्यों हुआ। हम कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लम की सुन्नत है बसूरत अनाज बसूरत गल्ला तुम फितराना निकालो, और नई नई लॉजिक पेश करते हैं जी, ये पैसों की जरूरत है ये है वो है। रसूलुल्लाह सल्लम को नहीं पता था भी ज़कात क्यों अल्लाह ने रखी है, वफी अमवालिम हक़्कुम मालूम, ये जो परसेंटेज ज़कात की है वो इसीलिए है, ये नहीं है कि बस फितराने में सब कुछ भुगता दो। तो सहाबा इकराम को शुरू ही से इस नहज पे चलाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और वो तफक्को दिया उनको दीन के, वो फंडामेंटल और उसूल सिखाए कि जो आने वाली तमाम इंसानियत के लिए एक नमूना और उसवा बन गए। असल क्या है, सरे तस्लीम खान हो जाना, इस्लाम का मतलब यही है, मुसलमान का यही मतलब है, मेरे रब का हुक्म आए फौरन सर नहीं हो। फरमाया मेरे सहाबा बात मुश्किल है, लेकिन रब ने जो कहा है यू हासिब कुम बिहिल्ला कहो ए हमारे रब हम राजी हैं, समेना वो अताना वो सल्लमना, हमने सुन भी लिया मान भी लिया तस्लीम भी कर लिया। जब ये कलिमा कह दिया है ना तो मेरे रब की रहमत जोश में आ गई। फिर आगे ला युकल्लिफुल्लाह नफ्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मा इक्तसबत, ये आयात का मुताला फरमाए। उसके बाद ये आयात उतर आई रब्बाना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्ताना, पहले तो था ना दिल के ख्यालात,
फिर और ज्यादा अल्लाह सुभान व तआला रुख्सत दे दी कि एक इंसान गलती का मुर्तकिब होता है लेकिन कस्तो इरादा नहीं है, भूल जाता है, कितना बड़ा ही मामला क्यों ना भूल जाए, उस पर कोई मुआखजा नहीं है। रब्बा ला तुआखिज़ना, ऐ अल्लाह तो हमारा मुआखजा ना फरमा, इन्ना सीना अख्ताना, अगर हम भूल जाएं या गलती कर जाएं, और खता का ताल्लुक होता है बिला कस्दो इरादा, अल्लाह हमारा मुआखजा ना फरमाना। रब्बाना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलता अलल लजीन मिन कबलिना, अल्लाह जैसे साबका उम्मतों पर तूने बोझ डाले हैं ऐसे बोझ हम पर मत लादना या अल्लाह। अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया कद फअलत, मैंने तुम्हारी दुआओं को कबूल किया, मैंने दुआओं को कबूल किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस सहीहा की रोशनी में देखें, युरीदुल्लाह बिकुमुल युसर वला युरीदु बिकुमुल उसर, अल्लाह तुमसे आसानियां चाहता है, तंगी नहीं करना चाहता। अब उस आसानियों में से एक आसानी यह भी है कि इंसान ने रोजा रखा हुआ भूल चूके खा लिया, प्यास लगी हुई थी ख्याल ही ना रहा, दो तीन गिलास पानी के पी लिए, जब पानी पी लिया मशरूबात नोश कर लिए या खा भी लिया, ओहो मेरा तो रोजा था, इन्ना लिल्लाह इन्ना इलैहि राजिऊन। रसूलुल्लाह सल्लम का फरमान है अपने रोजे को पूरा करे, इन्नमा अतअमहुल्लाह वसका, उसे जो खिलाया पिलाया मैंने रब ने खिलाया पिलाया, रोजा अपनी जगह पे कायम है और ये बोनस है रब की तरफ से, खा भी लिया रोजा भी पूरा करो सवाब भी पूरा। ये उस सूरत में है जब तेरा दिल मुती है, मेरे दिल के अंदर रब की रिजा और रसूलुल्लाह सल्लम की सुन्नत का इत्तेबा है, मेरे दिल में सरकशी नहीं है, बगावत नहीं है, मैं बदनीयत नहीं हूं, बल्कि अपने रब की रजा के लिए हर वक्त सरे तस्लीम खम होने के लिए तैयार हूं, फिर कोई परवाह नहीं है अल्लाह को, फिर कोई परवाह नहीं है, फिर म्यार पूरे का पूरा है, फिर म्यार, फिर अल्लाह के पैमाने में कोई फर्क नहीं है, कुर्बान जाऊं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर, उस रब्बुल आलमीन पर जिसकी शरीयत इतनी आसान और बंदे के मिजाज और तबीयत का इतना ख्याल रखा गया है। अल्लाह नींदों को देखता है, इसलिए तो फरमाया इन्नल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम वला इला अमवालिकुम वला कि यंज़ुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम, अल्लाह ये नहीं देखता भी अब जरा मुकाबला हुसन में देखे खूबसूरत कौन ज्यादा है, कौन ज्यादा ज्यादा बड़ी हसीन है, नहीं, अल्लाह ना सूरतों को देखता है ना कोठियों और बंगलों को देखता है ना मालों पे, अल्लाह की नजर अगर है तो तेरे दिल पे है, तेरी खशियत और इनाबत पे है, अल्लाह ये देखता है मेरे बंदे के दिल में तकवा क्या है। और रमजान मुबारक में तीन अजीम अमल है ना, उन तीन बुनियादी आमाल का लुब्बे लुबाब और उनमें जो बुनियादी जिस चीज को अहमियत हासिल है वो ईमान और एहतिसाब है। من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليله القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه। किताब अल ईमान में तीनों हदीसें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जिक्र फरमाई हैं। फरमाया जो इंसान रोजा या क्याम, सयाम या क्याम या लैलतुल कद्र, सारी की सारी रात जागता है या कुछ वक्त जागता है जितनी उसको तौफीक, जो इस नीयत के साथ ये तीनों अमल करता है कि मेरे रब का हुक्म है, बतकाज़ा ईमान, दाइया और मुहर्रिक पीछे ईमान है, दिखावा नहीं, रियाकारी नहीं, देखा देखी नहीं, मफाद परस्ती नहीं है, और मकसूद और पिनहा सिर्फ उसके दिल दिमाग पर जो तसव्वुर ग़ालिब है वो सिर्फ यह है कि मेरा रब मुझसे राजी हो जाए। बतकाज़ा ईमान और चाह किस चीज को रहा है, सवाब के लिए मुझे जन्नत मिल जाए, मेरा रब मुझसे खुश हो जाए, मुझे सवाब मिल जाए, तो इस तसव्वुर और कॉन्सेप्ट से, इस तसव्वुर से जो तीन अमल करने वाला है ये इतना बड़ा एजाज है कि साहब का जिंदगी का अल्लाह सारे गुनाह बख्श देता है, सारे गुनाह बख्श देता है, इतना रब्बुल आलमीन का ये वसी पैमाना है, इतना अजीम रब्बुल आलमीन का कि जब बंदे के दिल में खशियत है
जब बंदे के दिल में तकवा है, जब उस अमल का दाइया और मुहर्रिक जो है ना, दाइया और मुहर्रिक वो बंदे की खुलूस नीयत है, तो फिर अल्लाह इतना नवाजता है, वो खजूर का एक टुकड़ा, सही बुखारी की हदीस है, बुखारी वो एक खजूर देता है ना, तो अल्लाह उसके जज्बात, उसकी मोहब्बत, उसकी इताअत देखकर, वस्मऊ वअतीउ फत्तकुल्ला मस्ततात वस्मऊ वअतीउ, वो जो खजूर दे रहा है ना छुप छुप के, एक खजूर दी है, गरीब मिस्कीन है, तौफीक इतनी है, लेकिन उसका दिल तो मेरा रब्बुल आलमीन जानता है ना, मेरे रब रहमान की दो उंगलियों के दरमियान उसका दिल है, उसके ख्यालात और तसव्वुरात से मेरा रब वाकिफ है, इस्तेदाद ही नहीं है, वो ओहद पहाड़ जितना उसको बना देता है, इतनी बड़ी फजीलत उसके दिल की वजह से नसीब हुई है। मोहतरम सामेईन, हम मुख्तलिफ अहकाम जब देखते हैं ना, ये तो उसूल व ज़वाबित हैं, अब नमाज देख लीजिए, इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो बैठे हुए हैं, कहते कानत भी बवासीर, मुझे बवासीर का मर्ज था, बैठ के नमाज पढ़ रहा था, पूछा क्यों पढ़ रहे हो, अल्लाह के रसूल मुझे बवासीर है, खामोश हो, फरमाओ सल्ले क़ाइमन, फ़इल्लम तस्तते फ़क़ाइदन, फ़इल्लम तस्तते फ़अला जंबिन, उसूल बना दिया था क़यामत, खड़े होके नमाज पढ़ो, खड़े होके ताकत नहीं है तो बैठ के पढ़ लो, बैठ के भी ताकत नहीं है तो लेट के पढ़ लो, फिर इशारे से पढ़ लो, एक हदीस में वल्ला फाओ में ईमान बहकी की ये रवायत है, इशारे से पढ़ लो। अब वो बेकस इंसान आजिज, जो हरकत और नकल से भी आजिज है, लेकिन मेरे रब्बे करीम का दस्तूर आसानी ये है कि चूंकि मेरे बंदे के दिल में इताअत और इनाबत है, अल्लाह ये चीज देखता है, मेरे बंदे का दिल मुती है, वो जो खड़ा होगे ना घंटों क़याम करता है, इस लेटे हुए के इशारे मेरे रब्बे अजीम को इतने कबूल हैं कि सवाब में एक जर्रा बराबर भी कमी नहीं है। सही बुखारी की हदीस है, हमें ये हदीस सुन के खुश हो जाना चाहिए। बड़ी बातें मेरे जहन में, लेकिन ये 5-6 मिनट में, कम अज कम 40-45 मिनट तो है ना, तो इससे अंदाजा हो जाएगा कि हमें शरीयत ने कितना इजी किया है, कितनी सहूलत दी है, और हम उसके अगेंस्ट कितने सुस्त हैं, काहिल हैं, कितने आसी और नाफरमान बने हुए हैं, कितने रब की बगावत कर रहे हैं, और हमारे दिलो दिमाग के अंदर नऊज़ बिल्ला जो शैतान ने सुस्तियां पैदा कर दी हैं, जो माशरती गंद की वजह से हमारा दिलो दिमाग परा गंदा हो गया है, वो हमारी रूहानियत ही मजरूह हो गई है। बड़ी से बड़ी नेकी का मजा नहीं आता, और बड़ी से बड़ी कबाहत और जुर्म के इर्तिकाब की वजह से नदामत ही नहीं होती, ये दिल खराब हो गया। कल्ला बल रान अला कुलूबे मा कानू यक्सिबून, या माले बार मासियत और गुनाहों की वजह से ये दिल स्याह हो गए हैं, दिल काले हो गए हैं। तो खैर, बुखारी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये इब्राहिम शख्स की है, सनद में रावी इब्राहिम शख्स की रहमहुल्लाह, उनके उस्ताद हैं अबू बुरदा रहमहुल्लाह, और सफर में है, और उस सफर की रफाकत में यजीद बिन अबी कबशा है। अब वो इब्राहिम शख्स की बयान करते हैं अबू बुरदा के हवाले से, अबू बुरदा फरमाते हैं, मैंने सफर में देखा कि ये जो यजीद है ना, वो रोजे रख रहा है, सफर में रोजे रख रहा है, सफर में दिक्कत होती है, लेकिन ये अलग मसला है, रुखसत है शरीयत में, तो रोजे रख, जबकि सैयदना अबू बुरदा वो नहीं रखते थे, वो सफर में भी रोजे रखते जा रहे हैं यजीद रहमहुल्लाह। अब क्या हुआ, वो कहते हैं समितो अबा मूसा मिरारन قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, वो अबू बुरदा कहते हैं मैंने अबू मूसा अशरी रजी अल्लाह तआला को काफी दफा ये हदीस बयान करते हुए सुना है, और उन्होंने कहा मेरे कानों ने रसूल वसल्लम को कहते हुए फरमाते हुए सुना है, इज़ा हमारे दल अब्द हो साफा, जब बंदा बीमार हो जाता है ना, या कहीं सफर में निकल जाता है, कुतिब लहू मिथ्लु मा काना यअमलु मुकीमन सहीहन,
तो उसके नामा आमाल में, उसके नामा आमाल में वही अजर व सवाब लिखा जाता है जो वो बहालते सेहत करता रहा है, बहालते इकामत करता रहा है, सवाब में कोई कमी नहीं आएगी। एक इंसान, मैं वजाहत कर देता हूँ, एक इंसान बहालते सेहत, उसकी आदत और मामूल है कि कम अज कम एक पारा पढ़ता है, एक पारे का मामूल है। अब वो सहबे फिराश है, वो एक रुकू भी नहीं पढ़ सकता, साल हर साल से बिस्तर पे इस बीमारी में मुबतला होकर सिसकियां ले रहा है, अमल नहीं हो रहा। इस हदीस की रोशनी में इस पूरी मुद्दत में एक दिन, एक भी दिन ऐसा नहीं होगा कि रब ताला उसको उस पारा पढ़ने के स्वाब से महरूम करता हो। मिसलो मकाना या मलु मुकीमन सहीहन, इसमें कोई तरद्दुद नहीं है कि जो बहालते सेहत उसका मामूल था, बहालते इकामत किसी अमल का मामूल था, इसलिए हमें छोटे छोटे अगरचे अमल क्यों नहीं उसको मामूल बनाना चाहिए। इशराक की नमाज की, कुरान जी की आदत, जिक्र अजकार, सुबह शाम के अजकार, सिला रहमी, सदका खैरात, बहुत सी नेकियों के रास्ते हैं, हमें मामूल बनाना चाहिए। अगर किसी मौके पर तौफीक नहीं ना मिलती तो इंशाल्लाह वो जो नेकियों की मशीन है वो चलती रहेगी। सफर पे गया, इशराक बढ़ता था, और बहुत से शायद काम करता हो, सिला रहमी, किसी की आदत, वो कुछ नहीं हो रहा, सफर पे है, तो चूंकि उसका मामूल था, कुतिबा लहू मिथ्लु मा काना यअमल, तो जैसे वो अमल करता था, मिसलियत का लफ्ज आया है, हूबहू सेम वही अमल लिखा जाएगा जो वो इन दो हालतों में करता था, अब जबकि वो कुछ नहीं कर पा रहा। मेरे मोहतरम भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सबका उम्मतों पर बड़ी शिद्दतें थी। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, औरतें तो खमसन, बुखारी की हदीस है, मुझे अल्लाह ताला ने 5 इम्तियाजात से नवाजा है। एक उसमें यह क्या है कि जो इलत लिया अर्जो मस्जिद मतहूरा, अल्लाह ने पूरे कुर्रा अर्जी को मेरे लिए मस्जिद बना दिया, और पानी नहीं है तो मैं तयम्मुम कर लूं। इससे पहले किसी उम्मत के लिए रुख्सत नहीं थी जो नमाज के लिए जगह मुतय्यन वहीं नमाज पढ़नी होती थी, और जगह नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं था, पानी से वुजू करना पड़ता था, रुख्सत नहीं थी। यह रुख्सत किसे मिली है? हमें मिली है। किसे मिली है? हमें मिली है, है ना। फय्यमा रजुल मिन उम्मती अदरकतु सला, मेरी उम्मत का जो कोई भी नमाजी कहीं पहुंचा जंगल सहरा जहां कुर्बो ज्वार में मस्जिद नहीं है, वहीं नमाज का टाइम है कि वहीं पढ़ ले, उसकी नमाज हो जाएगी, पानी नहीं है तयम्मुम कर ले, नमाज हो जाएगी। रसूलुल्लाह ने फरमाया, व उहिल्लत लियल गनाइम, मेरे लिए अल्लाह ने गनीमतों हलाल करार दी। इससे पहले किसी उम्मत के लिए गनीमत हलाल नहीं थी। सही बुखारी की हदीस आती है, जब मैदान जंग में फतह होती, पूरी गनीमतों को, सोना चांदी जो जो मिलता, ढेर लगा के इंतजार करते, आसमान से आग आती और उसको भस्म कर देती। अब अगर वो माल वैसे का वैसा पड़ा रहता ना, तो वो परेशान हो जाते कि ये हमारे दर्जा कबूलियत को, शायद क्या हमारे अंदर खराबी है, ये दर्जा कबूलियत को क्यों नहीं पहुंच रहा। जब तक माल जल सा ना जाता, भस्म ना हो जाता, वो परेशान होते। और एक जंग में ऐसे ही हुआ कि वो आग नहीं आ रही थी, पता चला कि किसी ने खयानत की, नफी तुम गुलूला, वो शख्स पकड़ा गया, वो सोना रखा, आसमान से आ गई, उसको जला दिया। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, अब मेरे लिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने मेरी उम्मत के लिए गनीमतों को हलाल करार दे दिया। खुम्स निकालने के बाद मुजाहिदीन में वो तकसीम हो जाएगा। मेरे भाई, कितनी खूबसूरत शरीयत है, कितनी खूबसूरत शरीयत है। जो इंसान बकसदो इरादा असर के बाद दुकान पर बैठे हुए अपनी नमाज को मौखर करता है, यहां तक फरमाया मुनाफिक की तरह जब सूरज अंदर बाहर होने लगता है ना, फिर नमाज के लिए खड़ा होता है, और इसी तरह ईशा की नमाज है, फजर और ईशा, फजर और इस तरह ईशा और फिर असर में ताखीर, मुनाफे की निशानी है, तो इंसान मुजरिम बन जाता है। लेकिन खुद ब खुद अगर मासीयत का जुर्सुमा नहीं है, इंसान भूल गया, सोया रह गया, कोई ऐसी प्रॉब्लम में मुबतला हो गया कि उसमें उसका बस ही नहीं है, तो फिर देखें अल्लाह का फजल व करम। अबू दाऊद की हदीस है, मन्ना मन सलाती और नसीहा फल यूसल्ले जा दा कर रहा,
कमाकार, जो इंसान भूल जाए ना या जाग ही नहीं आई, सूरज की शुआएं मुंह पे पड़ी, फिर जाओ मेरी नमाज रह गई, तो मैं उसी टाइम, अब ताखीर ना करे, अब ताखीर ना करे। तो सही मुस्लिम इजाफा ये है कि अकीम सलात अल जिक्री, मेरे जिक्र के लिए नमाज कायम करो। इस बेचारे की कोई सुस्ती नहीं है, अब उसकी नमाज अदा शुमार होगी, उसको पूरा सवाब मिलेगा, उसकी आदत थी। बुखारी की हदीस की रोशनी में भी वो मुजरिम नहीं है, मुजरिम तब बनेगा, मुनाफिकत का ठप्पा और स्टैंप तब लगेगी जब इंसान खुद मासियत पे तोला हुआ होगा। इसलिए जो दिली ख्याल है इन्नल्लाह तजावज अल उम्मती अम्मा हद्दसत बि अनफुसुहा, अम्मा हद्दसत बि अनफुसुहा, ये दिल में ख्याल अल्लाह माफ फरमाता रहता है, लेकिन जब इंसान पूरे तसव्वुरात के साथ सोचता है, मासियत करना चाहता है, उस पर तुला हुआ है, अगरचे इजहार नहीं भी करता, तब वो गुनाह और मासियत शुमार होगा। मेरे मोहतरम भाइयों, नमाज के मसाइल देख लें, क्याम के मसाइल देख लें, हज उमरा के मसाइल देख लें। एक बद्दू लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, देखा तो उसने जुबा पहना हुआ, सिला हुआ, और उस पर खुशबू भी लगाई हुई है, सही बुखारी की हदीस है, उसको पता नहीं, ला इल्म है, हमारी शरीयत नहीं है, नहीं फौरन दम, उसको देखा फरमाया इखला अनकल जुब्बा, ये जुब्बा उतारो है, खुशबू को उतारो और अपना एहराम पहनो, कोई जुर्माना नहीं डाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस शख्स को पता नहीं है, इल्म नहीं है, वो इंसान गैर मुकल्लफ है, ला युकल्लफुल्लाह नफ्सन इल्ला वुसअहा। तो रब ताला से दुआ है कि अल्लाह ये जो शरीयत का मिजाज, शरीयत ने कितनी रुख्सतें दी है हमें, अल्लाह पर देखे ना, युरीदुल्लाह बिकुमुल युसर वला युरीदु बिकुमुल उसर, फमन ला तुमसे आसानी चाहता है, तंगी करना नहीं चाहता। फमन काना मिनकुम मरीदन औला सफरन फइद्दत मिन अय्यामिन उखर, यही निकाह भाई नहीं, तुम तंदुरुस्त हो, तुम मरीज हो, तुम मर रहे हो, हमारा ये मुतालबा इसको पूरा करके छोड़ोगे तो तब तुम मुतीर फरमा बरदार शुमार होगे, वगरना हमारे ना फरमान ठहरोगे, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं जिसको बुखार चढ़ जाए, सख्त रोजा रखने की कंडीशन भी नहीं है, कुछ सफर पे अगर दूसरे दिन में कजा दे दे, कितनी रुख्सत है, फैदत में नैया में उखर, पाल लजी नहीं होती है, कून फिदिया दुन तमाम मिस्किन, जो इंसान रोजा नहीं रख सकता कि एक मिसकीन को खाना खिला दे, दायमी मरीज है, दूध पिलाने वाली माँ या हामला औरत जो इस कंडीशन में नहीं है कि रोजा पूरा कर सके, ताकत ही नहीं है, इंतहाई बूढ़ा मर्द, इंतहाई बूढ़ी औरत, तो उनके लिए क्या रोजा वैसे ही माफ हो गया, यानी उसकी कजा नहीं है, अपने रोजों के बकदर उतने मिसकीनों को एक वक्त का खाना खिला दिया जाए, खलासी हो जाएगी। अल्लाह ने कितनी सहूलतें दी है, कितनी सहूलतें दी है। इंसान घर से वुजू करता है, नमाज बा जमात में ना पहुंचने वाला, ताखीर करने वाला मुनाफिक शुमार होता है, गुनाहगार शुमार होता है, लेकिन जब अपना अमल दखल ही नहीं है, अब जब हमारा अमल दखल होगा तो बड़े जराइम, फिर बड़ी वईदें हैं, लेकिन जी मेरा अमल दखल ही नहीं है, मैं पूरी यकसुई के साथ घर से वुजू किया, भागम भाग है तैयारी करके मस्जिद में आया तो आगे नमाज हो चुकी थी, तो रसूलुल्लाह सल्लम क्या फरमाते हैं, उसको बाजमात नमाज का सवाब मिल जाएगा। ऐसे ही है ना, ये क्या शरीयत है, सुभान अल्लाह, घर से जुमे के दिन पूरे तैयार हो गया हो और खुतबा तवज्जो से सुनो तो हर कदम के बदले क्या है, एक साल के क्याम और एक साल के रोजों का सवाब मिलता है, सियाम यहां व क्याम, बड़ी चीजें हैं। मैं जो बात कहना चाह रहा था, उम्मीद है वो आप बात समझ चुके होंगे कि हमारे दीन में बड़ी आसानी है, जो अल्लाह सुभान व तआला ने हमको शरीयत दी है ना, उसमें बड़ी ही सहूलतें हैं, रोजों को देख लें और जहां आ जाए ना नाफरमानी बदनीयती, जहां आ जाए ना बदनीयती, भूल चूक की वजह से खा लिया, मेरे रब की तरफ से रुखसत है, मेरे रब ने खिलाया पिलाया, लेकिन अगर नियत में और अमल में आ गया ना फतूर, तो फिर देखें रब की पकड़ कितनी सख्त है। इब्ने हिब्बान वगैरह के हदीस है, मैं हदीस सुना के बात को खत्म करता हूं, ताकि हमें ये दूसरा रुख भी महसूस हो जाए, दूसरा पहलू भी कि हम पर रब की कितनी रहमत और फजल है। अल्लाह के रसूल सोए हुए हैं, नींद में दो आदमियों ने कंधों से पकड़ा और कहा चलो बाहर निकाला, बहुत बुलंदो बाला पहाड़ है, फरमाया इस पे चढ़ो, फरमाया मैं तो नहीं चढ़ सकता,
हम चढ़ा सानू साइड, हम चढ़ाते हैं। वो चढ़ाने लगे, ऊपर ले गए तो दरमियान में बड़ी चीखो पुकार की आवाज़ें आ रही हैं। पूछा ये आवाज़ें कैसी? रसूलुल्लाह सल्लम को तो वो नज़र नहीं आ रही थी, आवाज़ें सुनाई दे रही थी। ये सब कुछ हो रहा है, जहन्नम जन्नत का सिस्टम जारी है। अल्लाह हमें ये समझने की तौफीक नसीब कर। हमें जो नज़र नहीं आता हम उसको मानते ही नहीं हैं, हम उस चीज़ को मानते हैं जो हमारे हाथ पे आए, जो हमें नज़र आए। ये ईमान के तसव्वुर के बरखिलाफ है, यूमिनु बिलगैब के अकीदे के खिलाफ है। खैर फरमाए ये वाहली नार, ये जहन्नमियों की आवाज़ें हैं। फिर कहते ऊपर मुझे ले गए तो मैंने फ़ैज़ाना बिकौमिन मुअल्लकीन बिअराक़ीबिहिम मुशक्क़तन अश्ताक़ुहुम तसीलु अश्ताक़ुहुम दमन, देखा जैसे बकरा नहीं उल्टा लटका होता कुंडे उसके टखनों में डाल के लटकाया होता है, तो मैंने देखा कि वो बकरों की तरह लोग लटके हुए हैं। ये कौन लोग हैं, ये कौन है, उनसे पूछते हैं। कहते ये, और उनकी बाछें चीरी हुई थी, खून बह रहा था। कहा ये वो लोग हैं जो वक्त से पहले रोज़ा तोड़ लिया करते थे। अल्लाह अकबर, तेरे नफ्स की शरारत जब शामिल हुई ना तो अल्लाह ने सजा भी बहुत बड़ी रखी है। जब तेरे नफ्स की शरारत शामिल नहीं ना तो मेरे रब ने आसानी भी बड़ी पैदा की है। मेरे भाइयों शुक्र करें, साबका उम्मतों में पेशाब के छींटे पड़ जाते हैं ना, कितना भी महंगा सूट वूल का कॉटन जो भी होता तो उतना कपड़ा काटना पड़ता था। आज पेशाब के छींटे पड़ जाए ना जानते हुए, इलम नहीं हुआ तो उतना कपड़ा धो लो, उतना वजूद धो लो तो उतना कपड़ा नहीं काटना पड़ता। ये उम्मत मुहम्मदिया की सहूलत है, अल्लाह ने हमें सहूलत दिया। अल्लाह हमें इस चीज़ को समझने की तौफीक नसीब फरमाए। हमारी गफलतें और गफलों की वजह से जो सजाएँ बहुत घिनौनी हैं, और जो अल्लाह ने रुख्सत दी हैं हम काश उनको समझ लें। हर फील्ड में आपको रुख्सत समझ में आएगी। शरीयत साजी बड़ी ही प्यारी है। अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक दे। बारकल्लाहु फीकुम सुभानकल्लाहु बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।